साल से भाग रहा था, अभी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर हूँ। दागवेली दल रासा दाजी रासा गुजरावाला दी दल डेढ़ इलाज के दल रिजल्ट वकर या मुजदरेवा रागले डेढ़ ज़बरदस्त कार वकर दी। तो मेन इनका L4-5 डिस्क बल्ज का इशू था, तो उसकी हमने ट्रीटमेंट किया। ये L4-5 डिस्क जो है इनकी बल्ज होने से पीछे जो सियाटिक नर्व की जो L4-5 वाली रूट है वो कंप्रेस हो गई थी, जिसकी वजह से इनको नीचे टांग में दर्द आ रहा था, खिंचाव आ रहा था। ये कहेंगे इंशाल्लाह इनके पास आए, विज़िट करें, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? समीउल्लाह। कहाँ से आए आप? मैं कोयटा से आया हूँ। क्या मसला था? ये मेरी पेन में ये टांग में दर्द होती है, तकरीबन 3 साल हो गए। कहाँ कहाँ से इलाज कराया आपने? मैंने बहुत जगह पे किया, जिधर जिधर किसी ने बोला लाहौर, ये फैसलाबाद, इस्लामाबाद, जिधर जिधर किसी ने बोला कि हाँ कि इधर आगे फ़ायदा हुआ। किस तरह का इलाज होता रहा है पहले? दवाई खाई? दवाई देते थे। अच्छा। एक्सरे करते पास फ़र्क पड़ जाएगा, पर नहीं हुआ जी। खून भी निकला है, फ़र्क नहीं पड़ा। शायद के एक्सरे के मुताबिक इनका जो है ना वो L4 और L5 जो डिस्क है वो जो है ना बल्ज हुई थी राइट साइड पर। अगर हम इसको यहाँ लाइन ड्रा करें तो L4 के अक्रॉस अगर हम लाइन ड्रा करें और L5 के अक्रॉस, तो हमें पता चल जाएगा कि डिस्क बल्ज ना वो किस तरह हुई थी। अगर इन दोनों लाइन के दरमियान अगर हम देखें तो लेफ़्ट तरफ जो है वो डिस्टेंस कम है, स्पेस कम है, और राइट तरफ जो है ना वो स्पेस ज़्यादा है। तो इनका राइट तरफ स्पेस ज़्यादा है, तो राइट तरफ डिस्क बल्ज होने की वजह से इनके राइट लेग में वो दर्द, खिंचाव और सुनपन आ रहा था, और दूसरा जो राइट तरफ वाला कूल्हे वाला जोड़ है उसमें इशू आ रहा था। ये L4-5 डिस्क जो है इनकी बल्ज होने से पीछे जो सियाटिक नर्व की जो L4-5 वाली रूट है वो कंप्रेस हो गई थी, जिसकी वजह से इनको नीचे टांग में दर्द आ रहा था, खिंचाव आ रहा था। दूसरा थोड़ा सा इनका टेल बोन के ऊपर इशू था, और राइट तरफ वाला जो कूल्हे वाला जोड़ है उसकी वजह से इनका इशू था। टेल बोन के अंदर जब इशू होता है तो टेल बोन थोड़ी सी ऐसे आगे बेंड हो जाती है, जिसकी वजह से पेशेंट से ज़्यादा देर बैठा नहीं जाता, तो वो कभी दाएं तरफ वो वजन डालते, कभी बाएं तरफ, जिसकी वजह से हमारे दाएं बाएं जो कूल्हे वाले जोड़ होते हैं, SI जॉइंट जिसको बोलते हैं, वो पेन करना शुरू कर देते हैं, और मोरों में पेन होना शुरू हो जाता है। तो ये टेल बोन में, SI जॉइंट में और L4-5 जो डिस्क है यहाँ पर इनका इशू आ रहा था। मुतमईन है इलाज जी से? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत। मैं 3 साल से भाग रहा था, अभी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर हूँ। आपको पता कैसे लगा यहाँ का? फेसबुक में मैंने देखा है जी। इनके पास, विजिट किया है, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर हूँ। कितनी दफ़ा आए आप? 3 दफ़ा है अच्छा। जी। कितने % इम्प्रूवमेंट है? बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा हुआ है, क्या फ़ायदा हुआ आपको ट्रीटमेंट से? बहुत फ़ायदा हुआ है।
देखने वालों को क्या मशवरा देंगे? ये कहेंगे इंशाल्लाह इनके पास आए, विज़िट करें, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा।